Hello. You're saying hello. ਜੀਵ ਜੀਂਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਨੂੰ ਮਾਰਦਾ ਹੈ ਜੇਕਰ ਵਿਛੜਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲਾਉਣ ਜੋਗਾ ਦਰਾਏ ਫਕੀਰ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਝੜਕਦਾ ਹੈ ਜੇਕਰ ਪੱਲਿਓਂ ਖੈਰ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣ ਜੋਗਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬੂਟਿਆ ਵਧੀਆਂ ਤੇ ਲੱਕ ਬਦਾਓ ਜੇਕਰ ਨੇਕੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਮਾਉਣ ਜੋਗਾ ਸੋ ਜੇ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਨਾ ਦਿੰਦੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਾ ਮਿਲਦੀ ਇਹ ਫਰੀਡਮ ਨਾ ਮਿਲਦਾ ਸੋ ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਸਰਦਾਰ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਵਾਇਆ ਸੋ ਮਾਲਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇਵੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੂਹ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਦੀ ਆ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਵਰਗੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਜਨਮ ਲੈਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮਾਂ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤਾਂ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਸੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਬੋਰਡ ਦੀ ਥਾਂ 'ਤੇ ਬੋਰਡ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਦੀ ਰੀਸ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਰਾ ਪੈਦਾਇਸ਼ੀ ਹੱਕ ਹੈ ਇਸ਼ਕ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਰਾ ਪੈਦਾਇਸ਼ੀ ਹੱਕ ਹੈ ਕਿਉਂ ਨਾ ਇਸ ਵਾਰ ਵਤਨ ਕੀ ਮਿੱਟੀ ਕੋ ਮਾਸ਼ੂਕ ਬਣਾਇਆ ਜਾਏ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਲਈ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਲਈ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਹਿੰਦੀ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਨਾਂ ਰਹਿੰਦਾ ਸੋ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਲਫਜ਼ ਵੱਡੇ ਹੈ ਉਮਰ ਛੋਟੀ ਹੈ ਸੋ ਜਿੰਨਾ ਕਿ ਬੋਲਣ ਦੀ ਸਮਤ ਬਖਸ਼ੀ ਮਾਲਕ ਨੇ ਬੱਚਾ ਸਮਝ ਕੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰ ਲਿਓ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਲੀਆਂ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸ਼੍ਰੀ ਕੁਲਦੀਪ ਮਾਣਕ ਸਾਹਿਬ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਨਾਨਾ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਗਾਉਣਾ ਆਉਂਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸੋ ਖਾਨਦਾਨੀ ਰੀਤ ਅਨੁਸਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਬਾਰ ਬਾਬਾ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਸੋ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਅਤੇ ਚੇਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਭਾਈ ਮਾਧੋ ਦਾਸ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲ ਨੂੰ ਤੋਰਦੇ ਆ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਦਾ ਰੁਤਬਾ ਦੇ ਕੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਧਰਮ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ 11ਵਾਂ ਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆ ਸੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਹੋਣਗੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਟਾਈਮ ਹੋਊਗਾ ਸੋ ਦੇਵ ਤਰੀਕੇ ਵਾਲਾ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਗੌਰ ਫਰਮਾਇਓ ਹੋ ਕਲੰਗੀ ਵਾਲਿਆ ਹੋ ਕਲੰਗੀ ਵਾਲਿਆ ਤੈਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਜਾਤ ਦਾ ਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਵੇਂ ਹਿੰਦੂ ਸਿੱਖ ਸਾਰੇ ਤੈਨੂੰ ਪੂਜਦੇ ਨੇ ਹੋ ਕਲਾਕਾਰ ਵੀ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸਜਦੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਕਰੇ ਤੈਨੂੰ ਸਜਦੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਕਰੇ ਤੈਨੂੰ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਜੀ ਦੀ ਸੱਚੀ ਸੰਤਾਨ ਹਾਂ ਮੈਂ ਥੈਂਕ ਯੂ।
ਠਾਕੁਰ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ मैं तो सोना नहीं जाके तो जम सकता। हर बंदे नूं इह गुरूर हुंदा। मेरे मूहरे भी रब भी झाक सकता, पहली बंदे नूं इह फतूर हुंदा। बहुता चिर नहीं जिंदगी भोग सकता, माड़े कम्मां च जिहड़ा मशहूर हुंदा। और जदों गल अणखदी आवे यारो, ते ना पंजाबियां दे सामने जरूर आउंदा। सो पंजाबियां दे खून दे विच इह किहो जिहा जज्बा है, इहो जिहा जनून है, अपनी मिट्टी लई अपने देश लई भी कुछ भी कर सकते हैं। सो शहीद आजम सरदार भगत सिंह जी, वह क्यों जे मापे होणगे, किड्डा वड्डा दिल होगा उन्हां दा, जिन्होंने अपने पुत नूं जवानी च देश दे लेखे लाता। अपने न्याणे दे सट वज्जी जे गोडे ते, आपां चार डाक्टर बदल दिंदे आ, ते जिन्हां दे बच्चे ने कुरबानी दित्ती होवे अपनी खुद दी। मैं एक गल हमेशा देखी है, असी कहते ना वह भी साडा आ भी साडा, आखिरी टाइम तो कोई नाल नहीं जाता, पर किसे लई अपने आप नूं वारना, ये तो कोई शेर ही हुंदा, तो शेर नहीं माँ हुंदी जिहड़ी इदां दे पुत नूं जन्म दिंदी है। सो उस परिवार नूं, उस मिट्टी नूं दिलों सलाम है, ते हुंदी रहूगी। मेरे वर्गे जिहड़े ना चीज़ है वह आते जाते रहेंगे दुनिया से, पर जिहड़ा इन्हां दा नाम है सरदार साहब का, वह हमेशा ध्रुव तारे वांग चमकता रहूगा। मेहरबानी। हो पंज बजे बंद हो गई कचहरियां, कसूता ठप पै गया, एस पी का काल मोटिया ते भज के डी एस पी ते बह गया, काला सूट सिर ते सजाया हेड सी,
ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਸੈਂਡਰਸ ਹੈ ਕੀ ਕਰੀਏ ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਕ ਦੋ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਗੋਰਾ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਲਈ ਆਏ ਉਹ ਕਰਕੇ ਹੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਉਹ ਪੰਜ ਵਜੇ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਕਸੂਤਾ ਜੱਪ ਪੈ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ
गऊ शेर दे मुंह आ गई। ओदा मास भी नहीं ओदी खल भी नहीं, जेड़े मकान दी नी जवाब दे गई। ओह झट भी नहीं ते पल भी नहीं, जेड़े बाग दा माली बेईमान हो गए। ओदे पत्ते भी नहीं ओदे फल भी नहीं, जेड़ी कौम दे खून चो गई गैरत ओह अज भी नहीं ते कल भी नहीं। साडे लोकां च एक थोड़ी जी प्रॉब्लम आ, जे किसी का कोई काम बनता उन्हों बिगाड़न की कोशिश करते हैं। ये नहीं कहते भी असं अगे वधांगे साडी डिवेलपमेंट होगी, असं सिर्फ झुर सकते हैं। जे किसी ने घर बना लिया ना, ये ना यार कोठी किवें बना ली, कितों पैसे आ गए। जे किसी का बच्चा पढ़ लिख के बाहर चलिया गया, ये तो कितों आ गए। कोई गड्डी लिया कितों आ गए। असं बह के चाह का कप जो पीना ना घर बह के मंजे ते वो मसा ही पीता जाना है, किसी दी गल्लां करी जाने बैठे। पर जिहड़ा साडा फर्ज बनता है असं वह नहीं सोचते भी जिहड़ा साडा देश लई जां पिंड लई, जे कोई साडा भरा गरीब उहदे बच्चे पढ़ लिख के कामयाब होंदे आ खुश होना चाहिए। वह जे बंदे दे आपदे न्याणे खराब हो जाते हैं बड़ा सियाणा कां, तुहानूं पता ही है कित्थे डिगदा हुंदा जाके। सो लोकां च निगाह रखण नालों, उहनां च कमियां कढण नालों उहनां दा साथ दिओ। जे उह शूरवीर योधे वह कुरबानियां देने वाले ना होंदे, आपां भी बत्तियां ते खड़े होंदे ते सलूट मारी जांदे जिवें जिवें कोई अफसर लंघदा, उन्हां दी देना सारी। हाय दुश्मन नाल पंगा लिया करना जरूरी है। किसी की चंगी गल सुननी है वह अमल करना जरूरी है। यह नहीं भी इधरों सुन लिया तो इधरों कढ़ता, वह नहीं फायदा। जिहड़ा मन है ना मन बंदे का वह बंदर अर्गा होंदा, छाला मारी जांदा कदे इधर कदे उधर। जिते टकाच आ गया सारिया चीजा सही हो जांदियां जनाब। आ जाओ भाई
ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲੱਗਿਆ ਵੇਲਾ ਮੁੜ ਕੇ ਹੱਥ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲੱਗਿਆ ਵੇਲਾ ਮੁੜ ਕੇ ਹੱਥ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲੱਗਿਆ ਵੇਲਾ चाचा पिंड विच कराउणी तीवी दी हिंड पगाउणी अपनी जिंद तली टकाउणी बहुता चिर ज्यौंदा नहीं इक वारी लग्या वेला मुड़ के हथ आउंदा नहीं इक वारी लग्या वेला मुड़ के हथ आउंदा नहीं इक वारी लग्या वेला जिहड़े मापे है जनाब मां प्यो है वो मालक ने इस दुनिया से यह नियामत भेजी है जिहड़े बंदे दे सिर ते मापिआं दा आशीर्वाद होवे चाहे कितें मत्ता भी ना टेकदा होवे किसी नूं मंदा भी ना होवे पर उहदे लई दुआवां मां दीआं प्यो दीआं हमेशा उस परमात्मा अगे हमेशा ही रहिंदीआं भी साडे बच्चे तों जे कोई गलती हो जाए सच्चे पातशाह नूं बख्शी इहनूं चंगे राह पाई सो ये रिश्ता बड़ा प्यारा है क्योंकि बाणी च लिखा गुरुदेव माता गुरुदेव पिता उस तो बाद वारी आ जाती है औलाद की तुम देखे होना मेरे नाल सारे सूझवान बैठे हो सियाने बैठे हो कई लोग इन्ने अमीर है इन्ने तकड़े है उन्होंने शोहरत भी है पैसा भी है प्रॉपर्टी भी है पर उन्हें कोई हंडाने वाला नहीं है उहदे नालों ज़्यादा गरीब कोई नहीं हुंदा जिहदे औलाद ना होवे जिहदे घर नूं जिंदा लग जाणा ना बाद च उह दुनिया ते आया जो जां ना आया एक बराबर है सो मैं हमेशा यह दुआ मंगदा हुंदा जदों भी किसी दरबार ते जाणा भी हरेक भैण नूं मालक भरा बख्शे हरेक मां नूं मालक पुत बख्शे क्योंकि चीज़ की भुख हुंदी है जी ये दुकानां तों नहीं मिलदे तो जिहड़ी रूह की आपां अज गल कर रहे हैं वह किसी का पुत भी सी किसी का भरा भी सी किसी का सज्जन मित्र भी सी ते अपने यारां दा यार भी सी सो सोच के देखो उन्हां दी भैण उन्हां दी मां दा किड्डा वड्डा जिगरा होना जिन्होंने अपना एक जवान पुत अपने देश लई वार दिता मैं पिंडां च रहण वाला मुंडा तुसीं सारे ही पिंडां च रहिंदे हो बिच जिहड़े पिंडां तों लोग शहरां च अगे जाके सैट हो जांदे कोई बाहर चले जांदा तुसीं एक चीज़ देखी होनी है भी जदों कोई लड़की अपने पेक्यां दे पिंड जाए चाहे बस ते आवे चाहे गड्डी ते आवे चाहे मोटरसाइकिल ते आवे
तो उन्होंने खिच होंगी भी छेती पहुंचा घरे पेकियां दे घरे छेती पहुंचा। सोच के देखो एक लड़की अपने जीवन साथी दे नाल अपने पेकियां दे पिंड नूं आ रही है ते सामने जिंदा लग्या होवे मां बाप दुनिया तो चले जाण ते सामने कोई जीया कहण वाला ना होवे तां उहदा दिल ही जाणदा है जिस तरह लगी हैं सोई जाने। फिर भी एक अरदास बेनती करया करो भी हरेक बंदे दा जग ते नौ रवे उहदा दीवा जगदा रवे क्योंकि असीं लोक उजड़दे वेंदे रहे कदे अपना चेता आया ना किसी की सुख मनावांगे जनाब मालक ने फिर रंग भग लाने किसी लिए टोआ पुट्टण वाला आप ही डिग पैंदा है। सो मेरिया भैणां लई मेरिया मावां लई मां नूं पुत्त की भुख हुंदी है भैण नूं भरा की सो मालक हमेशा जोड़ियां सलामत रखे मेहरबानी। वीर दई वेर पासों खाण नूं किसे समागम दे विच आके किसे मेले दे विच आके किसे इकट्ठ दे विच आके जे आपां कोई वधिया गल नहीं सुन के जांदे तां कोई फायदा नहीं जे कोई कलाकार वधिया गल नहीं सुना के जांदा तां भी कोई फायदा नहीं। जिहड़ा तुसी गाने नूं इंजॉय करदे हो तां तुसी फोन ते भी कर लैंदे आ कार च भी कर लैंदे आ पर जिहड़ा मेला हुंदा जां इकट्ठ हुंदा सारे भैन भाई कट्ठे होंदे आ उत्थे जे कोई चंगी विचारधारा ना होवे चंगी गल ना होवे तां फायदा नहीं है ना। सो मेरिया भैणां लई मेरिया मावां लई बहुत सोहनी चीज़ आ सुनने वाली गल है क्योंकि जिन्हों इस चीज़ का दुख होगा उन्हों ज़्यादा इस गाने की फीलिंग इहदी भावना बारे पता चलूगा। सो मैं दोबारा फिर सारे का धन्यवाद करता जिन्हों ने इन्ना वधिया समागम कराया सारे तुहानू कट्ठे किया क्योंकि ये जिहड़े क्रांतिकारी सीगे जिन्होंने साडे देश नूं आजाद कराया वो साडे लई इंस्पीरेशन आ उन्होंने देख के सानू उन्होंने रास्ते से चलना चाहिए। एक वीर दई वेर बासों खाण नूं बड़ा इज्जत करदा ओ भैणा भावे लख जांदियां लख जांदियां ओ भैणा भावे लख जांदियां भाइयां बाजना करां दे विच सल्लदा ओ भैणा भावे लख जांदियां भाइयां बाजना करां दे विच सल्लदा
हाथ धर के भैणा रोंदियां नू वीर वरांदे Yeah.
मेहरबानी, जे चंगा लगे भाई ताड़ी ला दो, नहीं थोड़ी मर्जी है। कई यार गदारी कर जाते हैं, सो ओ जे यार की गल कर लगे, किसी के घर खा के वो इज्जत को तकाना नहीं चाहिए, वह बंदा नहीं हुंदा, समझ लो की हुंदा। जिहड़ा बंदा किसी की इज्जत नहीं समझदा, किसी की अणख नहीं समझदा, वो आप देना भी उस तो ज़्यादा बुरा हो जाता है। किसी की इज्जत खराब होंदी है ना, वो ते हसना नहीं चाहिए, वो बड़ा बली है, उन्हें पता नहीं किहड़े पासे दी की कर देना। डरो परमात्मा तो, डरना चाहिए। बड़े बड़े उन्हें बादशाह नहीं छड़े, वो रोड ते मेरे अर्गे दी की हैसियत है। सो किसी भरा दे घरे नून खा के हराम नहीं करना चाहिए। वो फिर ना एक जिहड़ा जखम होंदा ना, जखम वो जखम तो ठीक हो जाता है, पर जिहड़ा दाग होंदा कदे कदे ही उहदी झलक रह जाती है माड़ी मोटी। गोली मारो यह जे बनौटी यार दे। इको पिंड पले खेडे विच सथ दे, एक नू कुखर दूजा ओ सुचा दस दे, हो यार हो के पिछे जा कौन यार दे। गोली मारो गोली मारो गोली मारो एहो जे बनाउटी यार दे, गोली मारो एहो जे बनाउटी यार दे। जोर ना लाओ आ जा, जिंदा रहो।
ਮਲ ਧੋਖੇ ਵਾਜਦਾ ਕਦੀ ਕਦੀ ਦੌਰ ਚੱਲਦੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਚਿੱਤ ਬੇਈਮਾਨੀ ਮਲ ਧੋਖੇ ਵਾਜਦੇ माहौल च हुई है ना उदा दा गाना चाहिए उदा दी गल करनी चाहिए सो हस्ती दी गल उस शक्ति दी गल जिन्हें सारे संसार नू पैदा किया जिन्हों श्री गुरु नानक देव जी भी कह गए सो क्यों मंदा आखिए जित जमे राजान वो है मां जे मां ना होंगी आप सारे ही ना होंगे मैं जदों किसी दरबार से मत्था टेकन जाना मैं एक सुख सुख का होना अपनी अपनी सोच है कईयों नूं अपनी गल चंगी लगती होंगी कईयों नूं नहीं सो हरेक नूं स्पष्टीकरण ना दिया करो भी मैं सही हाँ जां गलत है दुनियादारी नूं तुसीं जित नहीं सकते जे कोई भुखा मरी जांदा कहिंदे लै कम नहीं करदा भुखा मरी जांदा जे कोई रज के खांदा पता नहीं भी कित्थों पैसे आउंदे आ साडे लोग ये चीज़ां च रुझे रहिंदे आ सो मैं किसी भी दरबार से जाना मैं एक बेनती करता हुंदा जमदा कोई बादशाह नहीं होंदा मेहनत करनी पैंदी जिंदगी दे विच संघर्ष करना पैंदा पर मापिआं लई पुत उहनां दा राजा ही होंदा ते मैं हमेशा यह दुआ मंगदा हुंदा भी मेरे मापिआं नूं मेरी मां नूं मेरे प्यो नूं मालक मेरी भी उम्र लावे कदे भी मैनूं यह आवाज़ ना आवे भी तेरी मां नूं कोई प्रॉब्लम आ गई जां तेरे प्यो नूं आ गई दाता उहनां दी जगह ते भावें मैनूं लै जाए कदे मैनूं कोई प्रॉब्लम नहीं मैं अज जो भी हाँ स्टेज ते खड़ा मैं अपनी मां करके अपने प्यो करके हाँ
एक बंदे ने कहावत बनाई है भी हरेक कामयाब बंदे दे मगर एक औरत की सपोर्ट होंदी है। सब तो पहली सपोर्ट मां की होंदी है। बच्चे की जिहड़ी पोटी होंदी है पंजाबी च वो नहों च मां दे रहिंदी है। घर वाली भी मिल जाती है, बच्चे भी मिल जाते, कोठियां भी मिल जाए, मां प्यो नहीं मिलते। जे किसी कोई कोई बहम है भाई तो मैं पूछ लियो आके मैं दस दूंगा। जदों किसी लड़की का घर वाला मर जाता है तो उन्हें पेके लै जाते हैं, कहते कि आसरे रहूगी इतने, क्योंकि सिर्फ हरेक चीज जिमें कोई कंध है कोई घर है वह नींद सिर पर है। कोई भी लड़की है असं उन्होंने व्याह के तोड़ते हैं वह मुंडे के सिर पर आती है जो उन्होंने कुछ हो जाता है। पर जोड़े मापे होंगे उन्होंने भुख होंगी भी साढ़े पोते पोतियाँ साढ़े बच्चे की निशानी है, साढ़े पुत की निशानी है, साढ़े पोते पोतियाँ। सो ये बहुत गांह दी गल है, समझने वाली गल है, क्योंकि तीन चार साल जवानी होंगी है उदो बंदा बड़का मारी जाता मैं ऐ कर दूँ मैं वो कर दूँ। जो बंदा सियाणा हो जाता सियाणा च बहन लग जाता है तो यह भुख होर वध जाती है। मेरा परिवार तंदुरुस्त रहे। सो मेरा लास्ट गीत है मेरे नाल होर भी मानहास कलाकार साढ़े बहुत ही सत्कारयोग पंजाबी फोक सिंगर जनाब आत्मा सिंह जी बुढ़ेवाल, उन्होंने भी हाजिरी लगवानी है, वो भी पहुँचे हुए हैं। भाई बलकारण कीला जी साढ़े भैन जी मनजिंदर गुलशन जी वो भी पहुँचे हुए हैं। सो मेरी आदत नहीं भी स्टेज नहीं छड़नी, जिन्ना मेरा टाइम है बहुत है। जे दो गीतों गल नहीं बननी फिर दो घंटे जी भी नहीं बननी, जिन्ना मर्जी रौला पाई जाइए। पहली सलाम जड़ी होगी पहलो ही होंगी है, बड़ा नहीं फिर बारी बारी एवं ऐ करी जाने ना लगता कमला है। मैं जिंदगी दे विच बहुत मेहनत की है। जो मैं दिहाड़ी भी जाता हूं मेरी मां ने कहना पुत फतेह होगी, अज भी उही कहना। मां प्यो नूं मना लो रब भी मन जाता है, गरंटी है। सारे नूं वड्डी एग्जाम्पल मैं हाँ, 11 महीने बाद स्टेज पर आया, केस चलता सीगा, मालक ने आप ही पिछे करते हो, दुआवां होंदियां मां प्यो दियां। सो जिन्हों नहीं प्यार उहदे लई पाई उह एवें ही है, ते जिहड़ा उहनां दी बंदगी करदा मापिआं दी उहदियां पौं बारां। हो मां हुंदी ऐ मावे दुनिया वालिओ, मां बिना
बच्चों की मां मरे ना कोई सिर तो उठती शावे दुनिया वाले मां होती है मावे दुनिया वाले सो ऐनी साड़ी हाजरी सी मंजूर करो ये चमड़े की जीव है कई बार कोई गलत लफज बोलिया जाता है तो माफ करो तुसी बख्शणहार हो जिहड़ी संगत होंदी है जिहड़े दर्शक होंदे स्रोते होंदे है वो बख्शणहार होंदे है मेहरबानी जी सोई सन जनाब हसन मानक साहब एक बार ताड़ी लाओ बहुत वधिया भाजी ने गाया सो साडे सरदार भगत सिंह जी और कल्चर क्लब खटखड़ कलां दे पूरी मैनेजमेंट वालों इन्हों का सन्मान किया गया सो बहुत सारिया दुआवां ने हसन मानक जी के लिए बहुत बुलंद आवाज है बिल्कुल जनाब कुलदीप मानक जी का भुलेखा पिया कहिंदे आ कि पिंड दीआं गलीआं ते जनाब कुलदीप मानक जी दीआं कलीआं लोकी लभदे फिरनगे कि बेबे बापू का प्यार पंजाबी सभ्याचार लोकी लभदे फिरनगे सो बहुत प्यारी आवाज़ और परमात्मा इन्हां नूं हमेशा चढ़दी कला दे विच रखे सो धन्नवाद जी हसन मानक साहब सो एक बार फिर तो तुसी सारे बधाई दे पात्रों बहुत समा सोहना उलीकिया तुसी शहीद आजम सरदार भगत सिंह जी का जन्म दिहाड़ा तो जन्म दिहाड़े दीआं खुशियां एक बार फिर तो मेरे वालों और जिन्हें भी मेले दे मेली पहुँचे है बजुर्ग पहुँचे है हम उम्र दोस्त पहुँचे है छोटे बच्चे पहुँचे है तुहानू सारिआं नूं और साड़ियाँ भैणां नूं बहुत बहुत बधाइयां जी उन्हां दे जन्म दिन दीआं पूरी मैनेजमेंट पार्टी नूं बधाइयां भेजदे हैं कहिंदे अज दी इह घड़ी आप सब नूं मुबारक होवे कि खुशियां नाल भरी ये आप सब नूं मुबारक होवे कि तुसी सारे इत्थे आए किन्ने शगन मनाए तुसा खुशी कीती बड़ी ये आप सब नूं मुबारक होवे सो बहुत सारिया मुबारकां ने उस सूरवीर दे जन्मदिन दीआं और एक बार फिर तो मैं कुछ नाम अनाउंस करने हैं क्योंकि तुहाडे सारिआं दे वल्लों